हेलो फ्रेंड कौन आपन मोबाइल स्पीकर रो बहुत कम साउंड आसूची कि साउंड जमार ही स्पीकर रो आसुनी तो आसी फ्री मुझे आप मोबाइल एमती किसी हिडन सेटिंग्स बसेबी जहाँ को कलापर स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम अच्छे ठीक है फ्रेंड जिते आप नुआ नुआ फोन नहीं स्पीकर जमी साउंड आसूला ठीक सेमती आप मोबाइल स्पीकर साउंड शुणा मिले जदि स्पीकर साउंड न आसवा सहित सामान स्पीकर जमार साउंड आसुनी कि स्पीकर साउंड जदि आसूसी भी बहुत कम साउंड शुणा मिलूँ तो ये प्रॉब्लम को आप निश्चय मोबाइल ठीक करेंगे किसी सेटिंग्स मुझे मोबाइल बतईबी जदि आप जानापी चाहते निहाती फ्री को शेष पर्यंत देखूँ। हेलो फ्रेंड मो ना सत्य आप समस्त को स्वागत करुच्ची मोर यूट्यूब टीएफ ओडिया वीडियो स्टार्ट करने आगे गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन टिपी ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलें ना। तो फ्रेंड जदि आप मोबाइल स्पीकर साउंड आसुनी केमी आप प्रॉब्लम को ठीक करेंगे मुझे आपको जन दूसरी केवल आपको तीनोटी सेटिंग करार अच्छी। प्रथम सेटिंग फ्रेंड मोबाइल रे वॉल्यूम बटन दे था कि आप मोबाइल हो पारे यही साइड रे वॉल्यूम बटन थी तो आप मोबाइल जो भी वॉल्यूम बटन दे कौन करेंगे वॉल्यूम बटन प्रेस करेंगे प्रेस कलापर तले देखिए 3 डॉट देखा मिले ये क्लिक करेंगे क्लिक कलापर जदि कम अच्छी से स्पीकर साउंड आसी न थाए तो ये कौन करेंगे वॉल्यूम सब फुल करेंगे ठीक अच्छे वॉल्यूम फुल करने तो स्पीकर साउंड आसो ठीक अच्छे कौन करेंगे वॉल्यूम बटन ये प्रेस करेंगे प्रेस कलापर 3 लाइन रे क्लिक करेंगे ये सब वॉल्यूम को ये फुल करने तो कौन हम स्पीकर साउंड आसो ठीक अच्छे। तो ये सर प्रथम सेटिंग ये बढ़िया सेकेंड सेटिंग मोबाइल सेटिंग्स ओपन करेंगे स्क्रोल करके तलक आसवे तले ऑप्शन अच्छी साउंड एंड वाइब्रेशन सिलेक्ट करेंगे यार भीतर देखिए ऑप्शन अच्छी डू नॉट डिस्टर्ब सिलेक्ट करेंगे जदि ये डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग ऑन हो भूल अचानक जदि सेटिंग ऑन कर स्पीकर साउंड आसेनी साउंड बहुत कम शुणा मिलता है कारण मोबाइल ये साइलेंट मोड रे चली जाए कौन करेंगे डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग को निहाती बंद करके रखिए तब स्पीकर साउंड आपको शुणा मिले। ये था सेकेंड सेटिंग ठीक अच्छे निहाती सेटिंग को करने ये कर सारापर स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम था ठीक है मुझे गोटे ट्रिक बताऊँगी जहाँ गलापर स्पीकर साउंड बूस्ट हो स्पीकर साउंड बहुत गुणा पर्यंत बढ़ी सेटिंग कौन मुझे जनाऊँगी प्ले स्टोर को आसवे सर्च रे क्लिक करेंगे ये सर्च करने वॉल्यूम बूस्टर सबुठार ऊपर आपको एप्लिकेशन देखा मिले वॉल्यूम बूस्टर 4.3 रेटिंग अच्छी 50 मिलियन अधिका लोग डाउनलोड कर सारी बहुत ट्रस्टेड ऐप प्ले स्टोर आप सेफली डाउनलोड करने जमीक मुझे आगु डाउनलोड करी कारण ये ऐप मुझे निजे यूज करे तो कौन करेंगे ऐप ओपन करेंगे एमती छोट साइज रे ऐप ओपन हम तापर कौन करेंगे सेटिंग ऑप्शन क्लिक करेंगे सेटिंग्स रे क्लिक करेंगे मैक्सिमम अलाउड बूस्ट ऊपर क्लिक करेंगे ये 60% सिलेक्ट करेंगे 60% अधिका करेंगे ना स्पीकर खराब ही पारे ठीक अच्छे 60% सिलेक्ट करेंगे तापर बैक करेंगे ऊपर ऑप्शन अच्छी वॉल्यूम ये हूँ फोन वॉल्यूम ये आप फुल रखिपारे तले ऑप्शन अच्छी बूस्ट ये कौन करेंगे बूस्ट प्रथम ये 20% रखिए ठीक अच्छे 20% रखला आप निश्चय मोबाइल गोटे म्यूजिक कि भिडियो प्ले करके शुणे स्पीकर देखिए केमी साउंड आसूसी जदि स्पीकर ठीक साउंड आसूसी ताले 20% अधिक बढ़ेबार दरकार नहीं जदि आपको लगुच 20% कम साउंड आसूसी कौन करेंगे 30% करेंगे डायरेक्ट फुल करेंगे ना स्पीकर खराब ही पारे एवं कौन करेंगे पुणी सारे म्यूजिक कि भिडियो प्ले करके शुणे देखिए स्पीकर साउंड बहुत गुणा बढ़ी जदि तथापि आपको कम लगुच आप 40% करने कि डायरेक्ट आप फुल करेंगे डायरेक्ट जो आप फुल करेंगे स्पीकर डैमेज हो पारे तो ये कौन करेंगे टिके टिके करके बढ़ेबे म्यूजिक प्ले करके शुणे जो परसेंट रे ठीक रे साउंड आसूची स्पीकर तापर आग को बढ़ेबे जदि आप तीनोटी सेटिंग कर जमीक मुझे कहले बहुत ट्रस्टेड ऐप बहुत सारा लोग यूज कर प्ले स्टोर आप सेफली डाउनलोड करेंगे तीनोटी सेटिंग कलापर स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम था ठीक हो स्पीकर एवं साउंड आसवा आरंभ हो स्पीकर ठीक है आपको साउंड शुणा मिले जदि आपको फ्री भल है फ्री किसी भी जाना मिलला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।